कि बोलिए राजा रामचंद्र भगवान की जय। आप सभी लोगों के समक्ष में बहुत प्यारा सा सुंदर सा भजन प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। कृपया आप सभी लोग से विनम्र निवेदन है कि हमसे जो भी त्रुटि हमें क्षमा करें। साथ ही साथ अपने कमेंट के माध्यम से हमें अपना आशीर्वाद प्रदान करें, जिसमें आप जय श्री राधे या जिसको आप इष्ट मानते हो, जिस भी ईश्वर को, उसका नाम लिख के अपना आशीर्वाद प्रदान करें। जैसे राधे राधे, जय श्री राम, हर हर महादेव, जय महाकाल, जो भी आपको सुलभ लगे या फिर जो भी हमारे अंदर सुधार होनी चाहिए, उसके लिए आप जो भी कमेंट कर सकते हैं आप ज़रूर करें, अपना आशीर्वाद प्रदान करें। मैं एक छोटा सा प्यारा सा बहुत दिनों के बाद एक भजन की प्रस्तुति कर रहा हूँ। बोलिए सीताराम भगवान की जय। कि माता राम, पिता रामचंद्र, बंधु राम, सखा रामचंद्र। बोलिए अयोध्यापति श्री रामचंद्र भगवान की जय। तो ये जो मेरा भजन है ये भजन जैसे हम लोग बोलते हैं तो हमको लगता है मैं ही बोल रहा हूँ, हम लोग चलते हैं तो हमको लगता है मेरा पैर है, मैं चल लेता हूँ, लेकिन ये चलने में हमारी जो मदद करता है वो कौन है, तो भजन उसी पे आश्रित है। कृपया आप सभी लोग ध्यानपूर्वक प्रेम पूर्वक सुनिए। बता तेरे मुख को कौन खोलता है, बता तेरे मुख को कौन खोलता है। तू बोलता है या मोह बोलता है, तू बोलता है या तेरा मोह बोलता है। ये मैं की आवाज़ है आती कहाँ से, ये मैं की आवाज़ है आती कहाँ से। कौन है वाणी आती जहाँ से, कौन है वाणी है आती जहाँ से। कुछ तो बता प्यारे, कुछ तो बता प्यारे, अगर तुझको पता है। तू बोलता है या तेरा मोह बोलता है, तू बोलता है या मुँह बोलता है। बता तेरे मुख को कौन खोलता है, बता तेरे मुख को कौन खोलता है। और साधक क्या कहता है अगली कड़ी में, जैसे हम आजकल या साहूकार लोग कांटे तराजू को तौलते हैं, तो उस पे साधक क्या कहता है, ये कांटे तराजू जो हाथों में तेरे, ये कांटे तराजू जो हाथों में तेरे, सोच समझ कर उत्तर दे रे। ये कांटे तराजू जो हाथों में तेरे, सोच समझ कर उत्तर दे रे। हाथ तो उत्तर दे रे, हाथ तौलते हैं या तू तौलता है।
तू बोलता है या तेरा मुँह बोलता है, बता तेरे मुख को कौन खोलता है, बता तेरे मुख को कौन खोलता है। पहले बता तेरे मुख को कौन खोलता है। पैर तुम खुद, पैर तुम खुद हो या पैर है तुम्हारे, पैर तुम खुद हो या पैर है तुम्हारे, सोच समझ कर समझाइए प्यारे, पैर डोलते हैं